नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हेल्थ लाइन में। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को अस्थमा के कारण सांस लेने में तकलीफ़ होती है, लंग्स में प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों, ये बहुत ही भयानक बीमारी है, ये बहुत ही ख़तरनाक डिज़ीज़ है। दोस्तों, इसमें सांस लेने में भी तकलीफ़ होती है। जब अस्थमा का अटैक आता है तो बहुत ही परेशानी होती है लोगों को। तो दोस्तों, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। दोस्तों, इसके लिए मैं आपको बताऊंगा, आपके घर पे ही इलाज है इसका। अगर आप उसको रेगुलरली कर रहे हैं तो बहुत ही फ़ायदा होगा। दोस्तों, क्या करना है, आपको एक दालचीनी लेनी है, उसका पाउडर बनाना है और उसको गुड़ के साथ या तो हनी के साथ मिक्स करके बहुत अच्छे से मिक्स करना है। आपको कटोरी में या तो कप में बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है और वो चाटना है रेगुलरली, और उसके ऊपर गर्म पानी पीना है। दोस्तों, ये दिन में 1 से 2 बार कीजिए। आधा चम्मच हनी या 1 चम्मच हनी, दालचीनी का पाउडर, ये दोनों मिक्स करके अगर आप ले रहे हैं तो फ़ायदा हो जाएगा। जैसे सांस में तकलीफ़ हो रही है, कफ़ हो रहा है, तो ये सब लंग्स के कारण ही होता है। लंग्स स्क्वीज़ हो जाते हैं तो उसकी वजह से सांस लेने में तकलीफ़ होती है। तो अगर आप ये दालचीनी वाला उपयोग और हनी के साथ ले रहे हैं तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। और इसके साथ दोस्तों, अगर आपको एकदम स्किम मिल्क लेना है, आपको पानी के जैसा दूध होना चाहिए, वो लेंगे। उसके बाद हल्दी, ये दोनों भी अगर साथ में ले रहे हैं रात के टाइम पे तो भी बहुत ही फ़ायदा होगा, जब भी ज़्यादा कफ़ हो तो। क्योंकि हल्दी जो है वो एंटीबायोटिक है, वो आपके बॉडी हील करने में मदद करेगी। खाली दूध पिएंगे तो कफ़ हो सकता है, लेकिन आप स्किम मिल्क लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दूध गर्म होना चाहिए। दोस्तों, ये आप इलाज करके देखिए बहुत ही रिलीफ मिलेगा आपको। और भी कुछ आपको पूछना है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके काम का होगा। तो दोस्तों, अगर आपको अच्छा लगे तो ये शेयर कीजिए, ताकि बहुत सारे लोगों को आपके माध्यम से फ़ायदा हो सके इस वीडियो का। आज के लिए दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं बहुत जल्दी। स्टे हेल्दी। Thank you very much.